अपने आप को संतुलित तरीके से लोगों से आग्रह हो कि वो पहले हमारे आधार का प्रदर्शन करें। पूजा समिति हार्दिक अभिनंदन करते हैं। मुखिया धनराज नदिया से आग्रह होगा और मंच में आ जाएंगे। अभी महावीर मंडल बड़ा दादाजी के द्वारा शोभा यात्रा मेला मैदान में लाया गया है। उस मेले
प्रतियोगिता हो आयोजित के द्वारा किया जा रहा है। इस मेला मैदान में आप तमाम लोगों का, आप समस्त श्रद्धालुओं का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन होता है। अभी श्री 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 बजरंग दल महावीर मंडल संकट होली लड़ाई के द्वारा अब यह झांकी और